Hello everyone, in this video I will discuss a topic of PLDs, that is PROM, programmable read only memory. Already I have explained about this ki I have given introduction about PROM. So again I mai bata deti hu in short what is PROM. In PROM and input is fixed and एरे. जनरली हम इसके लिए यूज करते हैं डिकोडर. वी आर यूजिंग फॉर दिस डिकोडर. एंड आउटपुट एरे. आउटपुट एरे इज और एरे, तो दैट इज प्रोग्रामेबल. प्रोग्रामेबल और एरे at output side. This is the basic configuration of PROM. These are input lines, outputs. And okay, what is ROM? Simple introduction. ROM is generally shown by 2 raised to power k into n. For this, there is k input lines and n output lines, and size of memory is equal to 2 raised to power k into n. This is the size. For example, if number of input k is equal to 3, number of output is equal to n is equal to 4, then the size of memory, what will be the size? Size will be equal to 2 raised to power 3 into 4, means 8 into 4. This is the size of memory. Okay, now I am going to discuss or explain PROM with an example. A question leti hu, then uske through hum solve karenge for PROM. Now I am going to explain PROM using this example. Question is that design a combinational circuit using a ROM. The circuit accept a 3-bit number and outputs a binary number equal to the square of the input number. Means number of input variables kitne honge? This is 3-bit number. 3-bit number se input pe accept karta means ki number of input bits is equal to 3. Assume कर लेते हैं A, B, C are the input lines. ठीक. Now maximum value, maximum possible value by 3 bits is equal to 2 raised to power n minus 1 से 2 raised to power 3 minus 1 is equal to 8 minus 1 is equal to 7. Okay? Now, if this is the maximum input value, so what is the maximum output value? Maximum output value will be equal to 7 square is equal to 49. Okay? So, how many bits are required for representing 49 in binary? So, we have to find out. Now output value is 49. अगर 49 को represent करना है in binary 49 in binary क्या होगा? 49 in binary represent करना है तो how many bits are required? 1, 2, 4, 8, 16, 32. These are the weightage of bits. 32 plus 16 is 48 plus 1 means कि how many bits are required at output? Number of
आउटपुट्स इज इक्वल टू 6, क्यों? बिकॉज मैक्सिमम वैल्यू थी, उसको बाइनरी में अगर हमें रिप्रेजेंट करना है तो 6 बिट्स आर रिक्वायर्ड, तो नंबर ऑफ आउटपुट्स कितने हो जाएंगे? 6, ठीक। नाउ अब हम क्या करेंगे, ड्रॉ करेंगे फॉर दिस क्वेश्चन ट्रुथ टेबल, ठीक है। ट्रुथ टेबल ड्रॉ करते हैं। नाउ ट्रुथ टेबल फॉर द क्वेश्चन, हमारे इनपुट्स क्या होंगे? इनपुट्स इनिशियली मैंने उनको अज्यूम किया था ए बी सी, नाउ आउटपुट्स हाउ मैनी बिट्स आर रिक्वायर्ड एट आउटपुट, हमने यहाँ से फाइंड आउट किया कि 49 को अगर हमें बाइनरी में रिप्रेजेंट करना है तो 6 बिट्स रिक्वायर्ड, तो अज्यूम करते हैं कि आउटपुट्स आर बी नॉट एल एस बी, बी वन, बी टू, बी थ्री, बी फोर, बी फाइव, दीज आर द आउटपुट्स, ठीक। दिस सर्किट जनरेट स्क्वायर ऑफ इनपुट, तो पहले ऑल पॉसिबल कॉम्बिनेशन ऑफ थ्री बिट्स 0 0 0 0 0 1 0 1 0, ठीक। ये मैंने ऑल पॉसिबल कॉम्बिनेशंस लिख दिए, 0 का स्क्वायर इज 0, मीन्स ऑल विट इक्वल टू 0, 1 इज, दिस इज 1, 1 का स्क्वायर क्या होगा 1, मीन्स की 1, 2, 2 का स्क्वायर 4, मीन्स दिस इज 4, साइड बिट्स 0, 0, 1, 1 इज 3, 3, 3, स्क्वायर ऑफ 3 इज 9, 4, स्क्वायर ऑफ 4 इज 16, दिस इज बाइनरी इक्विवेलेंट ऑफ 16, 5, स्क्वायर ऑफ 5 इज 25, तो 25, 16 प्लस 9 मीन्स कि 16 8 0 0 1, ये हो गया 25। नाउ दिस इज 6, स्क्वायर ऑफ 6 इज 36, 32 प्लस 4 इज 36, 32 वाले बिट और 4 वाले बिट, ठीक। नाउ दिस इज 7, 7 ऑलरेडी हमने कैलकुलेट किया हुआ है 49, तो वैल्यूज पुट कर देती हूँ 1 1 0 0 0 1, ठीक है। तो दिस इज द ट्रुथ टेबल फॉर द क्वेश्चन गिवन सर्किट, ठीक। नाउ अगर हम यहाँ पे कंपेयर करें, यहाँ मैं डेसिमल इक्विवेलेंट लिख देती हूँ इनपुट्स की, डेसिमल इक्विवेलेंट ऑफ इनपुट्स, इनपुट्स की डेसिमल क्या हो जाएगी 0 1 2 3 4 5 6 7, इसकी आपको पता ही है ये 0 होगा, ये 1 होगा, ये 4 होगा, ये 9 होगा, ये 16 होगा, ये 25 होगा, ये हमारा 36 और देन 49, तभी हमने ये वैल्यूज कैलकुलेट की, ये डन हो गया। नाउ फ्रॉम दिस यू कैन सी कि B1 मींस कि दिस वैल्यू इज ऑलवेज 0, डन। एंड B0 and C, प्लीज कंपेयर, B0 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0, मीन्स यू कैन राइट बी नॉट इज इक्वल टू सी, डन, ठीक। तो फाइनल रोम टेबल क्या होगी, रोम ट्रुथ टेबल आप क्या लिख सकते हैं इसको, ए बी सी, बी फाइव, बी फोर, बी थ्री, बी टू, फॉर 0 0 0 वैल्यूज ऑल 0, फॉर 0 0 1 ऑल 0, फॉर 0 1 0 0 0 0 1, for 0 1 1 0 0 1 0, for 1 0 0 it is 0 1 0 0, next for 5 this value is 0 1 1 0, for 1 1 0 this value is 1 0 0 1,
For 7, 1, 1, 1, this value is 1, 1, 0, 0. ठीक? Now, अगर हमें इसे implement करना है using ROM, simple block diagram of ROM, क्या हो जाएगा? Number of inputs कितनी है? A, B, C, 3. A, B, C. Size of this ROM क्या हो जाएगा? 2 raised to power 3 into 1, 2, 3, 4. 4 outputs. 4 is equal to 8 is to 4. Means कि this is the ROM of size 8 is to 4 ROM size हो गया. Outputs 1, 2, 3, 4. Values of output. This is B5, B4, B3. B2 done. ठीक. Next B not B1. B1 is 0. यहाँ हम लिखेंगे B1 which is connected with 0. And B not क्या है? C उठाया और connect कर दिया with B not. This is the ROM implementation of given circuit. ठीक. Now मैं इसे अब draw करती हूँ through programmable, means की fuse से connect करके. Now second method कि हम दूसरा इसका logic diagram कैसे draw कर सकते हैं. Initially मैंने बताया था कि PROM is a combination of fixed AND array and यहाँ पर programmable OR array. और fixed AND array is replaced by 3 by decoder. तो यहाँ पर आपका जो डिकोडर होगा, व्हाट इज द साइज इनपुट्स, यहाँ पर हमारी 3 थी, ए बी सी ए बी सी ए बी सी. तो डिकोडर आपका जो होगा वो 3:8 का डिकोडर होगा. आउटपुट्स इसके क्या होंगे? ओ नॉट, ओ वन, ओ टू, ओ थ्री, ओ फोर, ओ फाइव, ओ सिक्स, ओ सेवन, 8 आउटपुट्स. ये आउटपुट्स को मैंने शो कर दिया. ठीक. और इज प्रोग्रामेबल. तो आपका प्रोग्रामेबल कैसे होगा? कितनी पहले तो आउटपुट्स होंगी, तो देखते हैं इस टेबल को. अकॉर्डिंग टू दिस टेबल वी हैव 1, 2, 3, 4, 5, 6 आउटपुट्स. तो हम क्या करेंगे? 6 और गेट्स. फर्स्ट फॉर B5, सेकंड फॉर B4, B3, B2, B1, लास्ट इज B0. डन. अब हम कनेक्शन शो करेंगे थ्रू फ्यूजेस. ठीक है, यहां पर देखिए आप. फॉर B5 की अगर आप टेबल देखें, B5 आपका कहां पे 1 है? फॉर 6 and 7. तो 6 and 7 पे फ्यूज विल बी कनेक्टेड. नाउ B4 कहाँ पर है? B4 एट 4, एट 5 और एट 7. 4, 5, 7 मीन्स 4, 5, 7. नाउ फॉर B3 के लिए आपका यहाँ पे चेक करें, 3, 5. 3 and 5 मीन्स 3 and 5. डन. नाउ फॉर B2 आपका कहाँ कनेक्टेड है? B2 कहाँ पर हाई है? 2 and 6. 2 and 6 तो ये हो गया 2 and ये हो गया 6. डन. नाउ B1 की वैल्यूज कहाँ पर है? ऑल आर 0, कोई भी कनेक्शन नहीं होगा. फॉर B0 के लिए B0 1, then 3, then 5, then 7. ठीक है. तो दिस इज द लॉजिक डायग्राम, फॉर
रोम सर्किट, जो आपका क्वेश्चन ने पूछा था उसके लिए। थैंक यू।